आई एम योर होस्ट स्लीम बिन मोहम्मद रफ़ी एंड हियर इज योर यूट्यूब चैनल ज़मीर यूनिवर्स। वी आर अनफॉर्चुनेटली स्लीपिंग एंड हैव आवर आईज क्लोज्ड, ब्लाइंडेड जस्ट लाइक बैट्स हु हैंग एट नाइट। यू कुड सीन ऑन द मैनी ब्रांचेस ऑफ द ट्री इन एनी ऑफ द पार्क्स यू गो और out in the trees because they are nocturnal and they cannot see. Unfortunately, our life we are seeing ourselves that we have living examples right in front of us that we arrogant open multiple fronts, and we have many examples in the history. And if we don't want to learn from history and want to just keep ourselves sleeping, then we will be just like lotus eaters who are sitting at the coastline, wanted everything fed to them till they fattened up so much that they died there. Now, if we don't have to just put our fingers and see where are the lotus eaters around us, where are the bats around us, and you will find that in Israel, you will find that in Netanyahu and his war council, the war criminals, and unfortunately you find that happening here in Pakistan as well. The robbers, the criminals established by any international law, and once you stop caring for the international law and stop looking back at the history and looking back into your own collars and take it U-turn and don't feel any shame in that, because you should have a target, you should have an objective, and you should really have loyalty to your mother land, and which in that case is that people who came from Eastern Europe and the people who came from Poland and the scum of the society from Russia, from Canada, from America, from all across the world, from even African Jews, and they gathered here in someone else's land, these occupiers, and played havoc. And you know that about the extent of cruelty inflicted upon people besieged for 17 years, the water, electricity, food, savage hospitals, universities, mosques, school, colleges, everything stopped. And then wells poisoned, filled with cement. Now when the persons or people who are doing that, which is obviously here Netanyahu and his war council. Here in our country, we have people, we are from establishment or deep state actors who have played havoc in the last 50 to 60 years, along with the people who really collaborated with them. And the first at the top of the list of those people is the judiciary, starting the law of necessity. And you know Justice Munir, you know, the most notorious, and I think his record has been beaten in the Guinness Book of Record by Chaudhary Iftihar, followed by this Qazi, which I hope of God that the 250 million or 25 crore people of Pakistan have been cursing this man, and we see the end of him, the back of him, and so would the people will be cursing and wishing the back of our establishment unless they stop. Still there is a face saving, still there can be reconciliation, still there is a chance to go and free all the, you know, vindictiveness and the people just kept in jail for the last 2.5 years and have, because of the political differences, because of their views which are different from yours. And you are praying. It is exactly the same thing as Netanyahu is doing, is being adamant and arrogant. I see this arrogance, and people are so stubborn that they do not want, no one want to budge and come take a first step forward so that there is a reconciliation. You will never be able to win. You will never be able to stop. Hitler lost it because of multiple fronts. Netanyahu has just lost it. No matter what he says, he has lost it. And now when he is himself
I think it's suggesting and begging that only the face saving Iran should point out some piece of desert where they can come and attack, and then the regional war, so that the oil supplies continues to go to Europe and to Israel's refineries and Israel's harbor in Haifa and Tel Aviv is saved. Already more than 100,000 people, of which 70,000, you know, Israelis are killed in Gaza. And still Hamas is not only there, is in fact much, much more stronger, and instead of 10 battalions, they have now almost 40 or 50, because all the people, your parents you have killed, and your wives and children they have killed, they are all there now fighting there. And you will never finish unless you finish the last person of 2.9 million people in that Gaza Strip. And what will you do when you have no one living? It's the same thing I would suggest to the Lebanese, to the Houthis, and to Iranians, and to all the other, your neighbors, that what will the Israel will be there when there are no people left? Most people with dual nationality have already left, and the rest, they have vacated 180 kilometers of the whole of north of Israel, and now the center of Israel is choked. Anyone that is being bombed, and there was blackout in Tel Aviv. And I don't know what sort of a bragging and victory you are by blocking all the journalists from their international media, and you are hiding. You're not hiding it from the rest of the world, you're hiding it from your own people as well. Then you are absolutely right when you are overheard telling your war council that there are people afraid you are, that they'll turn on you and turn on your other extremists in your cabinet, in the war council, and they will slaughter you like anything. And I'm afraid that some of the things, I'm just going to put it in here, unless our people open their eyes, both the non-political actors or deep state actors or the politicians, you know, the habitual, I think, robbers, looters, unless they just open up their eyes and see for writing on the wall in Balochistan as now in Khyber Pakhtunkhwa. There is the history, and I will not put the whole speech of what recently happened in the Jirga in the Pakhtun area and the Pakhtun belt. And I will not put the pictures of people who were slaughtered because they were just from Punjab or they were from another province in Balochistan. Same thing happened in there. And what will the army do, those jawans will do when... इस बीच एक बेहद अहम खबर यह है कि ईरान के सबसे करीबी दोस्त और दुख दर्द मुसीबत के साथ ही रूस ने इसराइल के किसी भी जारहाना मिसाइल या हवाई हमले से बचने के लिए भेज दिया है बेहद कारगर एयर डिफेंस सिस्टम S-400। जी हाँ, मीडिया रिपोर्ट्स और सोशल मीडिया पर तैर रही खबरों की माने तो S-400 एयर डिफेंस सिस्टम की खेप रूस से ईरान पहुंच गई है। पिछले महीने ही ईरान ने अपने दोस्त रूस से ये सिस्टम मांगा था और अब इसराइल पर जबरदस्त हमलों के बाद इसराइल की तरफ से बढ़ते खतरे को देखते हुए रूस ने ईरान को दुनिया का बेहद एडवांस और कारगर एयर डिफेंस सिस्टम S-400 भेज दिया है। ईरान ऑब्जर्वर के मुताबिक ईरान ने अपनी मिसाइलों की ताकत और अंडरग्राउंड टनल का एक वीडियो भी जारी किया है। 7 अक्टूबर को इस वीडियो के जरिए इसराइल को इंतबाह या चेतावनी दी गई है कि हम ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस 2 के लिए तैयार हैं। के बारे में कहा जाता है
कि ये सिस्टम कंफ्यूज नहीं होता, बल्कि दुश्मन के फाइटर प्लेन हो, मिसाइल या रॉकेट, सबको चुन चुन कर ढूंढ ढूंढ कर हवा में ही मार गिराता है, और अब ये ईरान के पास है। इतना ही नहीं, कुछ मीडिया रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि रशिया ने अपना एस्केंडर मिसाइल ईरान भेजा है, जो परमाणु या जौहरी हथियार ले जाने में सक्षम है और दुश्मन के इलाके में भारी तबाही मचा सकता है। के गजा सिटी है, एक भरा पूरा शहर, और ये 18 सितंबर 2024 की गजा सिटी। और देखिए कैसे एक हंसता खेलता आगे बढ़ता शहर खंडहर में तब्दील कर दिया गया। इल्जाम लगता है कि हजारों बच्चे, औरतें और बुजुर्ग, साथ ही मर्द भी इन खंडहरों की कब्र में समा गए। दूसरी तरफ इसराइल में आज भी अफरा तफरी है। हाल ही में हुए ईरान के हमले और अब तक बंधकों को ना छुड़ा पाने की नेतन्याहू हुकूमत की मजबूरी आवाम को भारी पड़ रही है। इसराइल के लोग सड़कों पर हैं और नेतन्याहू हुकूमत पर लगातार दबाव बनाए हुए हैं। गौरतलब है कि हमास ने अब तक कई बंधकों को रिहा नहीं किया है। वो कहाँ हैं, किस हाल में है, कोई नहीं जानता। घर वाले पिछले एक साल से उनके छोड़े जाने की आस लगाए बैठे हैं और सरकार की तरफ उम्मीद भरी निगाहों से देख रहे हैं। हालांकि ईरान को जोरदार जवाब देने की पीएम नेतन्याहू की हिकमत अमली को उस वक्त जोरदार झटका लगा जब फ्रांस ने साथ देने से साफ मना कर दिया है, साथ ही इसराइल को हथियार देने से भी इनकार कर दिया है। इतना ही नहीं, अमेरिका ने भी कहा है कि अगर ईरानी न्यूक्लियर सेंटर्स या प्लांट को निशाना बनाने का प्लान है तो वो इसराइल के साथ नहीं है। फ्रांसीसी राष्ट्रपति एमैनुएल मैक्रों के बयान से पीएम नेतन्याहू भड़क उठे। उन्होंने फ्रांस को खूब सुना डाला। I have a message for President Macron. Today, Israel is defending itself on seven fronts against the enemies of civilization. देखा जाए तो गजा की जंग के एक साल बाद भी कुछ नहीं बदला है। लेबनान से हिजबुल्ला और ईरान से जिस तरह का खदशा इसराइल को भुगतना पड़ रहा है वो सारी दुनिया देख ही रही है। इसके अलावा इसराइल की इकोनॉमी को भी भारी नुकसान उठाना पड़ा है। यमन और ईरान से आने वाली मिसाइलों की ताकत भी दुनिया देख चुकी है और इसराइल के अंदरूनी हालात खस्ता होते जा रहे हैं। जंग के एक साल बाद यानी 7 अक्टूबर 2024 को गजा के लोगों का हाल देखिए, उनकी दुख तकलीफें और परेशानी भी सुनिए। अब मैं अपने घर पता नहीं लौट पाऊंगी या नहीं। गाजा और खान यूनुस दोनों बर्बाद हो गए। कैंपों में तो हाल और भी बुरे हैं। कम से कम हम अपने टूटे फूटे घरों में रह ही लेते। न पानी है न बिजली है, यही इस बर्बादी की सच्चाई है। हमारी जंग उनके साथ कयामत तक जारी रहेगी, लेकिन फिर भी सब शांति और अमन चाहते हैं। वो भी अपना देश चाहते हैं और हम भी अपना देश। इसमें किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। We'll be right back.
forcing Israel to stop hitting UN peacekeepers? Absolutely, positively. Come sapete, il quartier generale della missione UNIFIL e due basi italiane sono state raggiunte da colpi di arma da fuoco sparati dalle forze israeliane, quindi non posso, anche come Italia, tornare a condannare quello che è accaduto. Non è accettabile, viola quanto stabilito dalla risoluzione 1701 delle Nazioni Unite. Quiero hacerme eco, además, de las palabras del presidente de la República Francesa, como presidente del Gobierno de España, para condenar de manera tajante lo ocurrido en el cuartel general de la FINUL, en el Líbano, en Nakra, donde los disparos de tropas israelíes alcanzaron y han herido a cascos azules. Esto es absolutamente inaceptable, es totalmente rechazable y exigimos el alto... el cese de todo tipo de violencia que por desgracia están sufriendo los cascos azules. España comparte el que la comunidad internacional debe suspender el envío de armas a Israel. Lo hacemos desde España desde hace tiempo, no vendemos armas a Israel desde el comienzo de esta guerra y la lógica es sencilla, sin armas no hay guerra. Encore une fois, soyons là aussi explicites, ce n'est en aucun cas un appel à désarmer Israël contre les menaces qui s'exercent contre ce pays et ce peuple ami, mais un appel à stopper toute déstabilisation supplémentaire dans cette partie du monde. La stabilité, la paix ne viendront que par les solutions diplomatiques. C'est d'ailleurs la raison pour laquelle la France a appelé de ses voeux de cesser les exportations d'armes qui sont utilisées sur ces théâtres de guerre. D'autres dirigeants ici ont fait de même et nous le savons tous, c'est l'unique levier qui pourra aujourd'hui y mettre un terme. Subscribe to our YouTube channel. Don't forget to like our videos and hit the bell icon to stay updated with the latest. जो हुआ है अब तक लिबनान की जंग में उनका इतना नुकसान नहीं हुआ जितना नुकसान उनका इस दफा हो गया है। ये इतनी तबाहकुन सूरत हाल थी, इतनी तबाहकुन सूरत हाल थी कि इसराइली फौजियों के चिथड़े उड़ गए हैं और ये अभी तक ऑपरेशन लिबनान उनकी जड़ों में बैठ चुका है, यानी ऑपरेशन लिबनान इस वक्त उनके लिए बहुत बड़ी तबाही का सामना बन रहा है। हुआ क्या है, इजरायली फौज असल में लिबनान के कुछ गांव में दाखिल होने वाली थी। इन्होंने मीडिया को साथ पकड़ा, ये एक दो जगह पर गए और कहा देखें हमने ये इलाके फतह कर लिए और हमने लिबनान के फलाना इलाके ये वो सब कुछ कर लिया। बड़ी इन्होंने पजीराई कि हम यहाँ चले गए, हम वहाँ चले गए। सीन क्या होता है कि ये ट्रैप बिछाया गया था इनके लिए, इनको पता नहीं था। इनका प्लान ये था कि हम गाँव में जा रहे थे और टाउन्स में उनका कम्युनिकेशन दूसरे गांव के साथ मुनकता करें। प्लान उनका यह था कि वहां पर जाएं, कट कर दे कम्युनिकेशन और सारी सूरत हाल को यानी कर दे जिससे राबता ना हो और उसके बाद उस गांव इलाके और टाउन्स पर कब्जा कर लें। हुआ यह है कि इनकी फौज गई वहां पर बारूदी डिवाइसेस बिछाई हुई थी। ये अंदाजा नहीं था इनको। ये जैसे ही वहां पर गए हैं इन्होंने पहले पूरी कोशिश की स्कैन करने की, वो इस तरह बिछाई हुई थी, ऐसे ट्रैप किया है कि वो पकड़ना बड़ा मुश्किल है।
ये जैसे ही वहां पर गए सबसे पहले इन पर डायरेक्ट हमला हुआ, इन पर मिसाइल छोटे मारे गए, ड्रोन्स मारे गए और उसके बाद इजराइल की फोर्सेस के ऊपर हमला हुआ। और ये इतना शदीद हमला था कि आप ये सोचो कि इनके बुलडोजर उड़ा दिए गए, इनके मरकाबा टैंक उड़ा दिए गए और जितने अंदर थे इस वक्त वो सारे के सारे मारे गए। ये इतना बड़ा नुकसान है कि गालिबन इस वक्त एग्जैक्ट फिगर सामने आ नहीं पा रहा, लेकिन ख्याल ये है कि 15 से 20 के करीब तो उसी टाइम इनके फौजी मारे गए हैं। और ये बात याद रहे, ये सारे के सारे वो लोग हैं जो इलीट कमांडोज के हैं। अब इनके पास कमांडोज खत्म होते जा रहे हैं, यानी उनका बिल्डोजर था उस पर गाइडेड मिसाइल मारा गया है और उसके बाद ये रामिया साइड से मुकम्मल तौर पर चले गए। ये ट्रैप इजराइल के लिए अब तक का सबसे बड़ा ट्रैप था, यानी वो फौजें इनकी दाखिल होना चाह रही थी वो नहीं हुई, फिर उसके बाद वहां से इनके लोग, यानी जाहिर सी बात है कोशिश ही होती है सबसे पहले कि वो हेलीकॉप्टर आते हैं वो वहां पर जाकर इनकी खास तौर पर लाशें होती हैं या बाकियात होती हैं उनको ले जाने की कोशिश करते हैं। जब आप चीजें तबाह कर देते हैं तो आपको उसका अंदाजा नहीं है कि सूरत हाल क्या होती है। आप अंदाजा कर लें कि इस वक्त हालत ये हो चुकी है कि इतना ये बड़ा नाकाम हुआ है, इनका ऑपरेशन इतना बड़ा नाकाम हुआ है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं। आपको पता है कि इन्होंने काम क्या किया है, इन्होंने उसका बदला लेने के लिए बैरूत में स्ट्राइक किया, वहां पर बिल्डिंग्स उड़ा दी और इन्होंने गजा में भी जाकर स्ट्राइक किया। अक्वामे मुत्तहिदा की गाड़ियां थी उनके ऊपर आग बरसाई, उनको मारा और इस सूरत हाल में, यानी वो टारगेट कर रहे हैं कि किसी सूरत हमने कोई ऐसी चीज जो लिबनान की फेवर में हो वो हमने नहीं होने दी। अब आप जरा अंदाजा कर लें कि ड्रोन आता है एक हिजबुल्ला की जानिब से और अभी तक दावा ये किया जा रहा है कि पहली दफा ऐसा हुआ है कि इजराइल में उनके पावर प्लांट पर ड्रोन मारा गया है। अब ये समझ लें कि अगर ये कामयाबी उनकी हो गई है तो ये अब तक इजराइल को सबसे बड़ा झटका लगा है, क्योंकि इस वक्त ट्रैप में तो एक वो फंस रहे हैं, दूसरे जो हमले उन पर हो रहे हैं वो हमले बहुत ज्यादा खतरनाक हैं। घरों पे ड्रोन जाकर लग रहे हैं, बिल्डिंग्स में ड्रोन जाकर लग रहे हैं और इजराइल के इस वक्त करीबन 15 से 20 फौजियों की इतलात हैं कि वो मारे गए हैं। यानी ये जो लिबनान का उनका खास तौर पर याद रहे ऑपरेशन था, ये इतनी बुरी तरह शैटर्ड हो रहा है, इतनी बुरी तरह नाकाम हो रहा है कि असल में मिसकैलकुलेशन वहीं से हो गई थी जब इन्होंने ये सोचा था कि हम यहाँ पर जाएंगे, हमने हिजबुल्ला को मार दिया, हमने लीडरशिप को मार दिया, हमने फलाने को मार दिया, इसको मार दिया, उसको मार दिया, लेकिन उसके बावजूद आप ये देखें कि इस सारे मामले पर जाकर कोई फायदा इनको नहीं हो पाया, कोई काम इनका नहीं हो पाया और कुल मिलाकर जो सूरत हाल पैदा हुई है कि आप ये सोचें कि गुलान हाइट्स के ऊपर इन पर हमले हुए हैं और वहां पर हमले हुए हैं जहां पर, यानी पहले आज से पहले नहीं हुए, और इराक से ड्रोन्स मारे गए। ये इजराइल के लिए इस वक्त सबसे बड़ा झटका ही लगा है कि अब इराक से जो ड्रोन्स आ रहे हैं और शाम की साइड से भी, अब वो वहां पर जाकर गुलान हाइट्स में टारगेट कर रहे हैं। इसराइल के लिए अब डू करने वाला, यानी जो सिलसिला था वो अब पहले जैसी सूरत हाल नहीं। देखिए बिल्डिंग्स इनकी हिट हो रही हैं और आपको पता है कि योम कपूर की जो रात थी उसके ऊपर जाकर लिबनान से ड्रोन्स मारे गए हैं, हाइफा में हमला हुआ है, काफी सारी सूरत हाल ये है कि ड्रोन्स इस्तेमाल किए गए हैं हिजबुल्ला की जानिब से और मोस्ट क्वालिटेटिव वेपन इसको कहा जा रहा है, इनका इस्तेमाल जो है वो हिजबुल्ला की जानिब से तेज कर दिया गया है और अब बिरूत के बदले तिल अवीव ही हिट होगा, इस तरह की क्वेश्चन हिजबुल्ला की जानिब से सेट की गई है। दूसरी तरफ हाइफा भी निशाना बना है, वहां पर 7200 मुसाद का यूनिट और वहां पर दीगर जो असलाह की फैक्ट्रीज हैं वो निशाना बनी है और लेबनान बॉर्डर से नए क्लैशेस की रिपोर्ट सामने आ रही हैं। कई इलाकों से इजरायली फौज ने दोबारा दाखिल होने की कोशिश की है लेकिन उसके नतीजे में कई इजरायली टैंक्स तबाह हुए हैं और इजरायली फौजियों की हलाकतों की तफसीलात आ रही हैं। हिजबुल्ला ने ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स वहां से शेयर की हैं कि किस तरह की लड़ाई जारी है और किन किन इलाकों से इजरायली फौज दाखिल होने की कोशिश कर रही है और किस तरह से हिजबुल्ला उनको वहां पर जो है वो कन्फ्रंट कर रही है। और यहाँ पर एक और जो गैर मामूली नाज़रीन डेवलपमेंट हुई है, हिजबुल्ला ने इजरायली सेटलर्स को पहली बार इवैक्यूएशन ऑर्डर कर दिए। जैसे इजरायली आर्मी है वो इवैक्यूएशन ऑर्डर्स करती है तो पहली बार टिट फॉर टैट के रूल के ऊपर हिजबुल्ला ने इजरायली सेटलर्स को कह दिया है
कि वो वहां वहां से निकलें। और इसके एक्सपर्ट ये बता रहे हैं कि हिजबुल्ला ने अब इजरायली सेटलर्स को बड़ा रास हिट करने का फैसला कर लिया है। ये बहुत गैर मामूली लेवल की डेवलपमेंट है। पहली बार हिजबुल्ला अब इस तरफ जो है वो जा रही है, इजरायली सेटलर्स को बरह रास्त अबिट करने का जो है फैसला हुआ है। साथ इराक के जो ताबड़तोड़ हमले हैं वो भी जारी हैं। ताज़ा तरीन जो डेवलपमेंट्स आ रही हैं आपके साथ शेयर करेंगे। इसने इसराइल के होश उड़ा दिए। इससे पहले भी तेल अवीव निशाना बना है, लेकिन जिस तरह ये निशाना बना है हिजबुल्ला के हाथों, इसने पूरी तरह से इसराइल को हिला के रख दिया। सिर्फ दो ड्रोन हिजबुल्ला ने फायर किए हैं और बताया जा रहा है कि ये सबसे लॉन्ग रेंज का अटैक है। ये जो ड्रोन्स हैं ये सबसे लंबा सफर तय करके और इजरायली एयर डिफेंस को चीरते हुए, तीन तहों के अंदर जो इजरायली एयर डिफेंस उसको चीरते हुए आए और बरह रास्त तेल अवीव में जाकर ये हिट हुए। मुख्तलिफ बिल्डिंग्स में ये जाकर हिट हुए और वहां पर बड़ी तादाद में कैजुअलिटीज हुई। आपको याद होगा एक बार ड्रोन्स हिट बिल्डिंग इन हर्जेलिया, इजरायली मीडिया, एक्सप्लोजन्स हर्ड इन तेल अवीव, डायरेक्ट हिट ऑन बिल्डिंग्स इन हर्जेलिया नॉर्थ ऑफ तेल अवीव, पावर आउटरेज इन हर्जेलिया नॉर्थ ऑफ तेल अवीव। वहां पर उस बड़े एरिया के अंदर जो पावर आउटरेज है वो भी देखे जा रहे, क्योंकि इसमें पावर स्टेशन भी हिट हुआ है। दिस इज द लॉन्गेस्ट डिस्टेंस अ ड्रोन हैज ट्रेवल्ड फ्रॉम लेबनन दस सो फार। ये इस पूरी जंग में मतलब लेबनन के हवाले से ये सबसे लंबा तरीन डिस्टेंस है बाय ड्रोन्स लॉन्च फ्रॉम लेबनन। अच्छा, जब ये अटैक हुआ है तो इनिशियल रिपोर्ट में कभी वो कह रहे थे अच्छा ये यमन से आया है, कभी कह रहे थे इराक से आया है, यानी उनको पता ही नहीं चल रहा था कि असल में ये आया किधर से। लेकिन अब कंफर्मेशन हो गई है कि ये लेबनन ही से आया है। टू ड्रोन्स इन्फिल्ट्रेटेड फ्रॉम द डायरेक्शन ऑफ लेबनन, लेबनीज ड्रोन्स क्रॉस लॉन्गेस्ट डिस्टेंस येट हिट हर्जेलिया इन तेल अवीव, आयरन डोम फेल्ड टू इंटरसेप्ट द ड्रोन दैट ट्रेवल अबाउट 100 किलोमीटर फ्रॉम लेबनन टू हर्जेलिया। 100 किलोमीटर का डिस्टेंस डिफेंस, कॉजिंग पैनिक अमंग सेटलर्स। पूरी तरह से इजरायली एयर डिफेंस को ब्रीच किया है और सेटलर्स में पूरा पैनिक और भगदड़, और मिलियंस ऑफ इजरायलीज एक बार फिर शेल्टर्स के अंदर देखे गए। अकॉर्डिंग टू इनिशियल रिपोर्ट्स, ड्रोन स्ट्राइक हैज बीन कैरिड आउट ऑन पावर प्लांट नॉर्थ ऑफ तेल अवीव। इसमें क्या हुआ नसीन के एक जाके पावर प्लांट को टकराया है और दूसरा जाके एक बिल्डिंग को टकराया है जहां पर कैजुअलिटीज हुई, और पावर प्लांट हिट हुआ है तो वो पूरे इलाके की जो बिजली है वो गायब हो गई है और वो अंधेरे में जनाब तेल अवीव का नॉर्दर्न जो रॉकेट्स उसको अलग वेपन से 7200 को और इस एक्सप्लोसिव फैक्ट्री को एडवांस रॉकेट्स, एडवांस जो हम आपको बता रहे हैं ना कि आज जो एक्सपर्ट देख रहे हैं, जो नई डेवलपमेंट देख रहे हैं, वो क्वालिटेटिव वेपन्स का इस्तेमाल आज हिजबुल्ला का देख रहे हैं। तो यहां पर भी उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किया है विद एडवांस रॉकेट्स, इससे पहले क्या लफ्ज इस्तेमाल होता है विद रॉकेट्स। तो आज वो जो असली वेपन्स हैं हिजबुल्ला जो इस्तेमाल नहीं कर रही थी उनका इस्तेमाल आज हमें देखने को मिल रहा है। वी बॉम्ब द एक्सप्लोसिव फैक्ट्री साउथ ऑफ हाइफा विद बैराज ऑफ क्वालिटेटिव वेपन्स, क्वालिटेटिव वेपन्स, दोबारा ये लफ्ज जो है वो इस्तेमाल हुआ है। इसके अलावा आवर फाइटर्स टारगेटेड द सुमा बेस इन द ऑक्यूपाइड सीरियन गुलान विद मिसाइल साल्वो, गुलान हाइट्स में बेस को हिट किया गया है। हिजबुल्ला रॉकेट साल्वोस पाउंड इजरायली सेटलमेंट्स, मिलिट्री पोस्ट्स, बहुत सारे इजरायली सेटलमेंट्स के ऊपर बारिश की जा रही है और जहां जहां पर मिलिट्री पोस्ट्स हैं उनको कामयाबी के साथ हिट किया जा रहा है। और इसमें एक पूरा फोकस है जो अलोंग द बॉर्डर इजरायली फौज बैठी हुई है, वो एक बिल्कुल डिफरेंट लेवल के ऊपर जंग लड़ी जा रही है कि उनके ऊपर एक अलग यूनिट है जो पूरी तरह से मॉनिटर कर रहा है क्या इजरायली फौज की मूवमेंट है, कहां पर उनका पड़ाव है, कहां पर उनकी गैदरिंग्स हैं, उनको कामयाब। तो मिलिट्री पोस्ट्स के ऊपर भी बारिश हो रही है। आपको वो पिछले दिन रिपोर्ट सामने आई थी ना जिसमें इजरायली फौज दाखिल हो रही थी और 300 मिसाइल रॉकेट्स फायर किए गए उस इजरायली फौज जो दाखिल हो रही, 300 प्रोजेक्टाइल्स। अब जरा ग्राउंड लेवल के ऊपर देखते हैं कि जो जमीनी जंग जारी है वहां पर इजरायल ने कहां कहां से दाखिल होने की कोशिश की है और आगे रेजिस्टेंस किस तरह से उनको कन्फ्रंट कर रही है। अब ये हेडलाइंस बतौर सबूत आपके सामने रख रहे हैं। इजरायल की साइड से तो एक मुकम्मल झूठ है और सेंसरशिप है, एक तो झूठ है और दूसरा पूरी बात भी नहीं है, मतलब हर चीज वहां पर नहीं बताई जा रही और थोड़ी बहुत जो बताई जा रही है वो वैसे झूठ के ऊपर मुबनी है। तो दुनिया देख रही है जो आजाद जराए से खबरें आ रही हैं, जो अलमैदीन रिपोर्ट कर रहा है, जो हिजबुल्ला खुद बताती है उसके ऊपर दुनिया रिलाय कर रही है। क्योंकि देखें हिजबुल्ला के साथ हमदर्दियां अपनी जगह पर, लेकिन हिजबुल्ला ने अपनी क्रेडिबिलिटी दिखाई है इसलिए दुनिया उनको मानती है। तो ऐसा नहीं है कि दुनिया को मनोअन हिजबुल्ला की आज बात मानना शुरू हो गई है, वो एक क्रेडिबिलिटी है जो पिछले 12 महीनों में हिजबुल्ला ने बिल्ड की है, जो बात उन्होंने की वो करके दिखाई। तो इसलिए आज जो भी बात वो कर रहे हैं उसको एडमिट किया जा रहा है। द डायरेक्ट हिट ऑन अ टैंक
resulted in the destruction, ignition and the killing of its crew and the injury of the soldiers taking cover behind it. वो कह रहे हैं जी टैंक्स को हमने निशाना बनाया है, वो जल रहा है और उसका जो क्रू है वो वहां पर मारा गया और मुकम्मल तौर पर वो जो टैंक्स आने की कोशिश कर रहे थे वो डिस्ट्रॉय हुए. The fighters confronted every attempt with rocket weapons, artillery shells and guided missiles and forced the enemy's army to retreat, suffering heavy losses among its soldiers. तो हिज़्बुल्लाह बता रही है कि हर एक इजरायली अटेम्प्ट उसको हमने किस तरह से सामना किया है, वेपन्स के साथ, आर्टिलरी के साथ, गाइडेड मिसाइलों के साथ और फिर आगे जना बंदूकों के साथ जब वो थोड़ा सा मजीद आगे आ जाते हैं तो हैवी लॉसेस उनके हुए हैं. अब आप देख लें कि पिछले मंगल को ऑपरेशन शुरू हुआ था और आज सैटरडे हो चुका है और इसराइल ने अपना हर हरबा आजमा लिया है, ठीक है, लेकिन उसके बावजूद वो एक भी विलेज के ऊपर, एक भी किसी टाउन के ऊपर, किसी एक इंपॉर्टेंट एरिया के ऊपर वो ऑक्यूपाई नहीं कर सके हैं, ठीक है. वो चंद मीटर अंदर आते हैं और किसी बड़ी पहाड़ी चोटी के ऊपर वो कब्जा नहीं कर सके हैं. और देखिए इसमें ये जो कब्जा है ये तो दुनिया एक्सपेक्ट कर रही थी कि ये होगा कि इसराइल आएगा, वो चंद विलेजेस के ऊपर कब्जा करेगा, ठीक है, और वहां पर फिर लड़ाई लड़ी जाएगी लेकिन अल्टीमेटली इसराइल को कुछ हासिल नहीं होगा. दुनिया ये एक्सपेक्ट कर रही थी जिसके ऊपर हम पहले बात कर चुके हैं. ये तो एक अलग लेवल की लड़ाई है ना. 10 दिन गुजर गए हैं और बात सिर्फ यहां पर अटी हुई है कि अभी तक इसराइल दाखिल ही नहीं हो पा रहा. ये इस तरह का फेज किसी ने एक्सपेक्ट ही नहीं किया था. दुनिया तो ये एक्सपेक्ट कर रही थी कि दाखिल होना कौन सा मुश्किल काम है, वो तो दाखिल हो जाएंगे, कुछ गांव के ऊपर कब्जा करेंगे, कुछ मजीद इलाके हासिल करेंगे और उसके बाद जो असल फाइट है वहां पर शुरू होगी. तब हिज़्बुल्लाह का असली इम्तिहान है. हिज़्बुल्लाह ने तो इजरायली फौज के परखच्चे उड़ा के रख दिए कि उनको एंट्री तक नहीं मिल रही. फिर आप हिज़्बुल्लाह का बयान देखिए. आफ्टर इट्स रिसाउंडिंग फेलियर इजरायली आर्मी ट्राइड इन पास्ट टू डेज टू क्रिएट न्यू एक्सेस ऑफ एडवांस इन द वेस्टर्न सेक्टर. मैंने आपको बताया ना कि हिज़्बुल्लाह की जुबानी हकायक वहां से आ रहे हैं कि लेबनान बॉर्डर पर एक्चुअली हो क्या रहा है. लेबनीज़ साइड फॉर फियर ऑफ बीइंग टारगेटेड एंड इज पोजिशनिंग देम इन अनकवर्ड प्लेसेस, कि वो एरियाज मतलब जो अनकवर्ड प्लेसेस हैं वहां पर उनको रखने की जो है वो कोशिश की जा रही है. मैंने आपको बताया ना कि अलोंग द बॉर्डर एक अलग लेवल की लड़ाई जा रही है जो हिज़्बुल्लाह वहां पर बारिश करी चली जा रही है. वो देख रही है कहां पर इजरायली टैंकों वो डिप्लॉयड हैं, कहां पर व्हीकल्स हैं, कहां पर इजरायली फौज का पड़ा हुआ है, उनको हिट कर रही. तो इन्होंने अनकवर्ड प्लेसेस पर उनको रखा हुआ है. बट डिस्पाइट दिस, इसके बावजूद इजरायली व्हीकल्स आर बीइंग टारगेटेड विद मिसाइल्स एंड आर्टिलरी शेल्स. हिज़्बुल्लाह ये बता रही है कि इसके बावजूद हम उनको आर्टिलरी शेल्स के साथ और गाइडेड मिसाइलों के साथ लोकेट करके निशाना बना रहे हैं. एंड द एनिमीज आर्मी इज सफरिंग हैवी लॉसेस, और भारी नुकसान. गजा में ये याद रखें कि इसराइल ने सिर्फ ये माना था कि उनकी 20, 30, 40 व्हीकल तबाह हुई हैं. बाद में पता चला कि सैकड़ों उनकी व्हीकल तबाह हुई हैं. तो इसमें कोई अब दोहराने की बात नहीं है कि इसराइल किस हद तक झूठ बोलता है. अगर उनका 500 फौजी मर जाए तो वो कहते हैं हमारे 10 जख्मी हुए हैं, ठीक है, ये लेवल है उनके झूठ का. इसके अलावा हिज़्बुल्लाह ये बता रही है कि हमारा जो एस्केलेशन है वो डे बाय डे हो रही है, हम ग्रेजुअली आगे बढ़ते चले जा रहे हैं. द मिसाइल फोर्स एंड एयर फोर्स कंटिन्यू टू टारगेट मिलिट्री बेसिस एंड सेटलमेंट्स डीप इनसाइड नॉर्दर्न ऑक्यूपाइड पैलेस्टाइन विद अ ग्रेजुअल इंक्रीज डे बाय डे. यानी जो कल का दिन था आज का दिन उससे ज्यादा एस्केलेटेड होगा. कल तो तेल अवीव निशाना नहीं बना था, आज बन गया. इससे पहले तो 2 ड्रोन्स फायर नहीं हुए थे, आज हो गए और क्वालिटेटिव वेपन्स हो गए. तो डे बाय डे वो अपनी खास स्ट्रेटजी के तहत जो वो एस्केलेट कर रहे हैं. हिज़्बुल्लाह इजरायली ऑक्युपाइड फोर्सेस इन्फिल्ट्रेशन फेल्स, सेटलर्स वॉर्न्ड ऑफ IOF एक्टिविटी. अब अगली जो बात है वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है और टिट फॉर टैट की पॉलिसी इस वक्त हिज़्बुल्लाह ने अपनाई है और मुंह तोड़ जवाब दिया. नाज़रीन आप देखते रहे पहले गजा में इजरायली फौज के यहां से फलस्तीनी निकल जाएं, यहां से इवैक्यूएट हो जाएं और हमास जो है ये ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल करती है फलस्तीनियों को. ये आपने सुना जब लेबनान में ये आए तो यहां से इवैक्यूएशन ऑर्डर, वहां से इवैक्यूएशन ऑर्डर, और फिर इन्होंने कहा कि हिज़्बुल्लाह ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल कर रही है. और नेतन्याहू ने यूनाइटेड नेशन में खड़े होकर यह कहा कि हिज़्बुल्लाह जो अपने मिसाइल है वो किचन में छुपा रही है, सिविलियंस के घरों में छुपा रही है, तो इसलिए हम सिविलियंस को कहते हैं कि वहां से निकल जाएं वगरना हम जिम्मेदार नहीं होंगे. ये बातें इन्होंने की तो हिज़्बुल्लाह ने कहा बिल्कुल ठीक है, आपका बंदोबस्त कर लेते हैं. तो हिज़्बुल्लाह ने ऑर्डर जारी कर दिया इजरायली सेटलर्स को कि इजरायली आर्मी चूंकि तुम्हें ह्यूमन शील्ड के तौर पर इस्तेमाल कर रही है, तुम्हारे घरों के अंदर वेपन्स रख रही है,
इसलिए तुम्हारे घर हमारा लेजिटिमेट टारगेट है और यहां से इवैक्यूएशन करो। जरा हेडलाइंस देखिए, बड़ी मजे की हेडलाइंस है। द इजरायली एनिमी फोर्सेज आर यूजिंग द हाउसेज ऑफ सेटलर्स इन सम सेटलमेंट्स इन नॉर्दर्न ऑक्युपाइड पैलेस्टाइन एज असेंबली पॉइंट। सेटलर्स के घरों को इजरायली आर्मी इस्तेमाल कर रही है। द इजरायली एनिमीज बेसिस used as operations room for the aggression on Lebanon are within the densely populated cities such as Haifa and Tabriya among others. वो कह रहे हैं कि वो बेसेस जहां से इजरायली जहाज उड़ते हैं और लेबनान पर आकर बम गिराते हैं सिविलियंस के ऊपर, वो बेसेस डेंसली पॉपुलेटेड एरियाज के अंदर है, शहरों के अंदर, जैसे कि हाइफा, जैसे कि तिब्रियास, इसलिए वो शहर भी हमारा लिजिटिमेट टारगेट है। ऑल द अफोर मेंशन फैसिलिटीज आर लिजिटिमेट मिलिट्री टारगेट्स फॉर द रॉकेट एंड एयर फोर्स ऑफ द इस्लामिक रेजिस्टेंस। ये तमाम सेटलमेंट्स, ये तमाम शहर, चूंकि इनको एज अ ह्यूमन शील्ड इस्तेमाल किया जा रहा है, तो इसलिए ये हमारा लिजिटिमेट टारगेट है। टिट फॉर टैट की पॉलिसी हिज़्बुल्लाह की। वी वॉन्ट सेटलर्स अगेंस्ट गैदरिंग नियर द इसराइली मिलिट्री बेसिस एंड हाउसेज यूज बाय सोल्जर्स इन ऑर्डर टू प्रिजर्व देयर लाइव्स एंड अंटिल फर्दर नोटिस। इसराइली आर्मी ने लेबनान के हवाले से यह कहा था, सिविलियंस को ये ऑर्डर जारी किए थे कि उन घरों के पास ना जाएं जहां पर हिजबुल्लाह ने असलहा रखा हुआ है। अब देखा ना, ये तो जुल्म की इंतहा थी कि भाई वो अपने घरों में बैठे हुए हैं, वहां पर बम गिरेगा तो इजरायली आर्मी कहेगी कि यहां पर तो हिजबुल्लाह थी, हम तो सिविलियंस को कह रहे थे कि भाई यहां से निकल जाए। तो दुनिया ने इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं दिखाया, कोई उसने किरदार अदा दुनिया ने नहीं किया। तो हिजबुल्लाह ने कहा ठीक है, इसका भी बंदोबस्त हम कर रहे थे। तो हिजबुल्लाह सेटलर्स को कह रही है कि घरों के पास ना आए, क्योंकि इसराइली फौज जो है वो उन घरों को इस्तेमाल कर रही है अपनी जिंदगियों को प्रिजर्व करने के लिए, अपनी प्रोटेक्शन के लिए, यानी तुम्हें एज अ ह्यूमन शील्ड इस्तेमाल कर लिए, तो इसलिए घरों के पास ना हो। तो टिट फॉर टैट का जवाब जो है वो हिजबुल्लाह ने दिया। तो तमाम फ्रंट्स के ऊपर हिजबुल्लाह जो है इस तरह से लड़ रही है, और इस डेवलपमेंट को इसराइली सेटलर्स के ऊपर अटैक के तौर पर देखा जा रहा है कि हिजबुल्लाह हमेशा से अवॉइड करती रही है सेटलर्स को अटैक करना कि चलें आगे चलकर कहीं जंग रुक जाए। लेकिन जब इतनी खौफनाक बमबारी लेबनान पर हो रही है और रुकने का नाम नहीं ले रही है, और गजा पर एक नई वेव शुरू हो गई है, तो अब इजरायली सेटलर्स का टाइम आ गया। साथ नजर इराक के ताबड़तोड़ हमले जारी हैं। इराकी रेजिस्टेंस टारगेट्स टू ऑब्जेक्ट्स इन ऑक्युपाइड गुलान, कोनिको फील्ड हिट, इसके अलावा सीरिया में जो अमरीकी बेस है वो भी हिट हुई है, और ऑक्युपाइड गुलान में दो हमले उन्होंने किए हैं। इजरायली मीडिया, ड्रोन कमिंग फ्रॉम द डायरेक्शन ऑफ सीरिया एक्सप्लोड्स इन नॉर्दर्न गुलान हाइट्स। इजरायली मीडिया इस बात को कंफर्म कर रहा है के जो ड्रोन्स है वो गुलान हाइट्स के अंदर जो वो एक्सप्लोड हुए। अब जरा आखिर में देखिए, अमेरिका ने नई सैंक्शंस ईरान के ऊपर लगा दिए, ठीक है। तो देखें, दुनिया में जुल्म की इंतहा हो चुकी है, इनजस्टिस की इंतहा हो चुकी है, अनार्की इंतहा कर तक पहुंच गई है। इसराइल और अमेरिका दुनिया को जूते की नोक के ऊपर रख रहे हैं, और इधर इतने मासूमों की जाने जा रही हैं, और इसराइल के खिलाफ कोई कुछ नहीं कर रहा, उल्टा सैंक्शंस ईरान के ऊपर लग गई हैं। तो मुझे बताइए, दुनिया इस सिस्टम के साथ नहीं चल सकती। आप देखें ना, दुनिया में इस वक्त गुस्सा शदीद है, आप अपने वतन में रहकर आजाद नहीं है, आपके ऊपर सैंक्शंस हैं, ये ना करो वो ना करो, तुम्हारी एयरलाइंस यहां ट्रैवल नहीं कर सकती, तुम्हारे लोग वहां पढ़ने नहीं जा सकते, तुम अपना तेल नहीं बेच सकते, तुम तिजारत नहीं कर सकते। ओ भाई, तुम कौन हो, तुम कौन हो, सारी दुनिया तुम्हारे कवायद और जवाबत के ऊपर चलेगी, और तुम उन बच्चों के ऊपर भी रहम नहीं खाते। और आज के इस मॉडर्न वर्ल्ड में जब सारी दुनिया देख रही है और तुम जूते के नोक के नीचे सबको रखे हुए, मैं आपको बता दूं, चाइना, नॉर्थ कोरिया, ईरान और रशिया, ये चार बड़े मुल्क हैं, इन्होंने फैसला कर लिया है, इनके साथ अफ्रीकन नेशंस हैं, इनके साथ साउथ अमेरिकन नेशंस हैं। अब देखिए, क्यूबा ब्रिक्स को ज्वाइन कर रहा है, वेनेजुएला ब्रिक्स को ज्वाइन कर रहा है, अभी बाकी साउथ अमेरिका के कंट्रीज हैं, निकारागुआ, ये वो सारे वो वहां पर खड़े हो रहे हैं, ब्राजील ऑलरेडी ब्रिक्स का फाउंडिंग मेंबर है। तो ये सारे मुतासरीन हैं, ये अब इस इनजस्टिस और इस दोगली पॉलिसी और मुनाफकत, इसके सामने अब सरेंडर नहीं कर सकते हैं। अब ये आर और पार वाली लड़ाई है भाई, उनके लोग मर रहे हैं और ऊपर से सैंक्शंस भी उन्हीं पर लग रही हैं, ये कैसे चलेगा मुझे बताइए। अमेरिका की जागीर तो नहीं है ये दुनिया, क्या पहले दिन से अमेरिका दुनिया के ऊपर रूल कर रहा है? तो अमेरिका को इख्तदार मिला और अब इस इख्तदार के खात्मे का वक्त आ गया है। मासूमों की जानें यहां पर जा रही हैं और उनके जहाजों को कोई रोकने वाला नहीं है, लेकिन अब क्या किया जा सकता है, उनके जहाजों को कैसा रोका जाए? तो फिर ऐसे ही रोका जा सकता है कि उनका जड़ से इख्तिताम हो, इसराइल को उसके अंजाम तक मुकम्मल तौर पर पहुंचाया जाए, ठीक है। तो ये इस तरह चलने वाला नहीं, अब
ईरान के ऊपर नई सैंक्शंस, उनकी ऑयल इंडस्ट्री के ऊपर नई सैंक्शंस, या तेल ना बेचो वहां ना बेचो। ईरान ने पहले भी ग्रो किया इन सारी सैंक्शंस के अंदर, और अपना उसने अपना देखे ना कि न्यूक्लियर तक डेवलप कर लिया और बहुत सारी चीजें, और मिसाइल फोर्स इतनी बड़ी खड़ी कर ली, तो इससे भी वो निमट लेगा। लेकिन अब फैसला हो चुका है कि इस फाइनेंशियल सिस्टम को खत्म करना है डॉलर के हेजेमनी। देखिए, इसराइल का सारा क्याम डॉलर के ऊपर है, अगर डॉलर गया तो इसराइल नहीं कायम रह सकता। ये जो इतनी बड़ी जंग हो रही है, $100 बिलियन इस पर खर्च हो गए हैं, तो कहां से आ रहे हैं ये? अगर डॉलर नहीं होगा तो ये सारी जंगें कैसे चला सकेंगे? देखिए, डॉलर नहीं होगा तो फिर दूसरी करेंसी होगी, तो ये इतनी जंगें कैसे अफोर्ड कर सकेंगे? अब तो पीछे से मनी प्रिंट करी जा रहे हैं, तो इसलिए डॉलर नहीं है तो इसराइल भी नहीं है, ये बात जहन में रखें। तो ये ताज़ा तरीन तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर की। आपने राज रोगा करें, जो लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे एक चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़। इसराइल इस वक्त मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट हो चुका है, और वो कह रहे हैं कि 1973 के बाद पूरे का पूरा इसराइल पहली मरतबा हाई अलर्ट है। अब हो ये रहा है कि ड्रोन आ रहे हैं, मिसाइल आ रहे हैं, और ये तमाम की तमाम मिसाइल और चीज़ें जाकर डायरेक्टली इसराइल में अब अगले लेवल पर हिट करती जा रही हैं। यानी पहले तो ये था कि चले आपने हाइफा कर लिए, फलाना कर लिए, अब वो इनके पावर प्लांट की तरफ आ रहे हैं। और दूसरा, ये जो असल में सबसे बड़ा मसला ये होता है कि एम्बुश जो होता है वो सबसे ख़तरनाक होता है। यानी आप किसी जगह पर जा रहे हैं अपनी फौज लेकर किसी का इलाका फतह करने के लिए, वहाँ पर ट्रैप आपके लिए ऐसा बिछाया हुआ है कि आपको अंदाज़ा नहीं है कि पत्थर पड़े हैं, दरख्त है या ज़मीन है या कोई इलाका है, और आप अंदर चले जाते हैं और आप ये समझते हैं कि हमने जाकर एक काम किया। आपको पता है इनके पास मोबाइल फोन और चीज़ें, ये कुछ भी होता है कि ताकि बहुत सारी ये वीडियोस बना लेते हैं और वहाँ जाकर कहते हैं कि देखो हमने ये इलाके फतह कर लिए, लेकिन वो असल में उनका कब्रिस्तान पहले से तैयार होता है कि आपके साथ ये होने वाला है, लेकिन उनको अंदाज़ा नहीं होता इस बात का। फिर आप सोचें, पहली दफ़ा ये सूरत हाल हुई है 1973 के बाद कि मुकम्मल तौर पर पूरे का पूरा आज इसराइल बंद है, सारा इसराइल शट डाउन है, यौम किपूर है वहाँ पर। और इस सूरत हाल में सबसे बढ़कर मसला ये है कि पूरे के पूरे इसराइल के अंदर इस वक्त हाई अलर्ट हो चुका है। देखिए, सबसे ज़्यादा मसला ये है कि इस वक्त इसराइल ने जो हमला करना था वो ईरान के ऊपर, उस बारे में यानी वो 24 और 48 घंटे में करना था, वो मामला काफ़ी हद तक इस वक्त पेचीदा हो चला है। यानी उनको अब ये बात हजम नहीं हो पा रही कि इन पर जो हमला होगा, जो सूरत हाल होगी, हम उसका मदावा कैसे करेंगे, हम उसको आगे लेकर कैसे चलेंगे, चीज़ों को कैसे लेकर चलेंगे। वो स्टक हो गए हैं इस सूरत हाल में, यानी दरमियान में स्टक हो गए हैं, और इतनी बुरी तरह स्टक हो गए हैं कि बहुत सारे ममालिक ने पिछले 48 घंटे में इसराइल को पैगाम भेजा है कि अगर हमारी एयर स्पेस से आपका कोई भी तैयारा गया। आपको पता है कि बहुत सारे मिडिल ईस्ट की कंट्रीज में अमेरिका का पैट्रियट डिफेंस सिस्टम लगा हुआ है, और उनको ऑर्डर दिया गया है कि अगर इसराइल का कोई F-35, F-15 या कोई तैयारा यहाँ से गुजरता है तो आपने उसको शूट डाउन कर देना है। यानी आप ये सोचें, इतना सख्त ऑर्डर जारी किया गया है कि अगर यहाँ से उठकर आप ईरान पर हमला करने के लिए जाते हैं तो आप इसको शूट डाउन कर दें। देखिए, बहुत सारी चीज़ों में रेडार पर डिटेक्ट नहीं होता। अब अगर इस सारे मामले पर अमेरिका ये काम करता है, यानी वो नहीं डिटेक्ट करता और कहता जी वो तो गुजर गए थे ईरान पर हमला करने के लिए, तो ख़तरा ये है कि उनकी जगह फिर चाइना को बुला लिया जाएगा और उनको रिप्लेस कर दिया जाएगा, उनकी जगह उनका डिफेंस सिस्टम ले जाया जा सकता है और अमरीका के अड्डे फारिग हो सकते हैं। क्योंकि जिस मुल्क एयर स्पेस इस्तेमाल करते हुए तैयारे गए, आपको पता है कि उस मुल्क के साथ तो ईरान की ऑलरेडी जंग शुरू हो जाएगी, तो उन्होंने तो इनको छोड़ना नहीं है। तो अब आप ये सोचें कि इसराइल इस वक्त पूरी तरह चारों साइड से फंस गया है। आप इस सूरत हाल को ना देखें कि इन्होंने गजा को खंडर बना दिया है, ये बेरूत के ऊपर हमला कर रहे हैं, ये वहां पर तबाही कर रहे हैं, ये फलानी जगह पर तबाही कर रहे हैं, हर जगह कुछ ना कुछ सिस्टम चल रहा है। देखिए, सिविलियन को मारना बड़ा आसान होता है, आप ग्राउंड के ऊपर फौज के साथ जब लड़ते हैं उससे बेहतर होता है कि आप ये समझते हैं कि अच्छा हम अपनी दहशत बढ़ाना चाहते हैं, फलानी बिल्डिंग को उड़ा दो जाकर, फलानी को उड़ा दो जाकर, और आप उसको खंडर बना देते हैं और आप दुनिया को ये बताते हैं कि देखो मैंने ये काम किया है, किसी के बाप की जरूरत है मुझे रोके तो मैं ये काम मजीद उसके मुल्क में भी कर दूंगा। लेकिन मसला ये हुआ कि अमरीका ने जब इनको आगाह किया, आप सोचे अगर अमरीका ये काम करता है कि इसराइल के तैयारों को, जाहिर सी बात है गिरा तो नहीं सकता क्योंकि उसी के दिए गए हैं F-35, F-15 और न जाने क्या कुछ, तो अगर ये मामला होगा तो अमेरिका का मामला बड़ा ख़राब है। लेकिन फिर मिडल ईस्ट में उसका आखिरी टाइम आ जाएगा। देखिए, ऑलरेडी इस वक्त बैक एंड पर गुफ्तगू ये चल रही है
कि अमेरिका को मिडिल ईस्ट से कैसे निकालना है। आपको पता है चाइना और रूस ने मिडिल ईस्ट की कंट्रीज को कन्विंस किया है कि आप सबका नंबर आने वाला है, सबका नंबर एक एक दफा आ रहा है। और आपको पता है इसराइल के मिनिस्टर ने, जो उनका फाइनेंस मिनिस्टर है, उसने तो बड़ा क्लियरली ये बात कह दी है, 8 मुल्कों का नाम उसने यानी क्लियरली बता दिया है कि फलाने फलाने मुल्क को हमने कैप्चर करना है, दमिश्क को भी करना है, यानी जॉर्डन भी है, मिस्र भी है, यानी और पूरी एक लिस्ट उसने बता दी है कि उसने कह दी स्टेप बाय स्टेप हमने सबको लेना है। तो ये बात बड़ी क्लियरली बता दी गई है चाइना और रूस की जानिब से कि अगर आप सहूलतकार बनेंगे तो अगला नंबर आपका भी है। सो इस सारे मामले पर इनको बड़ा क्लियर पैगाम चला गया है कि आपने इस जंग में पार्टिसिपेट नहीं करना, आप पीछे हट जाएं। और अमेरिका के लिए अब तक की सबसे तबाहकुन जो सूरत हाल पैदा हो रही है वो एग्जैक्टली यही सूरत हाल है कि इस वक्त अमेरिका के जो मामलात हैं वो काफ़ी हद तक ख़राब हो चुके हैं इसराइल के साथ। वो कह रहा है कि जी आप आकर हमला करें, ये कह रहे हैं जी हमने फलाना नहीं करना, ऐसा करना। सो आप ये सोचें कि लिबनान में उनके फौजी धड़ाधड़ मारे जा रहे हैं, लिबनान ऑपरेशन भी उनका वो कामयाब नहीं हो रहा, तो उनको कुछ ना कुछ तो करना है। इस वक्त इसराइल की पोजिशन ये है कि फौज को जो टास्क दिया गया था करीब है कि यूरोप की जानिब से ईरान को इसराइल का पैगाम और मिडल ईस्ट की कंट्रीज ये सारे आपस में एक पैगाम रिसीव हुआ है। और उस पैगाम के अंदर कहा ये गया है कि अगर इसराइल हमला करता है तो कोई लिमिटेड सार स्ट्राइक आप बता दें ईरान को, कहा है यानी फलानी फलानी जगह पर कोई इसराइल हमला कर ले और आप वो बता दें, उसके बाद आप रिटेलिएट ना करें, यानी ईरान रिटेलिएट ना करे, ईरान पलट कर जवाब ना दे, कोई लिमिटेड सा स्ट्राइक हो जाए जिसमें इसराइल की फेस सेविंग भी हो जाए और फिर उसके बाद ये ताकतें खामोश अंडरस्टैंडिंग के साथ एक गारंटी देंगी कि ये जंग रीजन के अंदर नहीं जाएगी। अब आप ये सोचें कि इसराइल के अंदर दो ग्रुप्स हैं, एक ग्रुप ये कह रहा है कि नहीं फुल फ्लेज वॉर है, ये नेतन्याहू जैसा, वो कह रहे हैं कि हमने न्यूक्लियर फैसिलिटीज उड़ानी है, हमने पूरी जंग करनी है, तबाही करनी है, रिजीम चेंज भी करना है ईरान में। इसराइल में की ग्रुप दूसरा है, वो कह रहा है, जो इनकी फौज का है, वो ये चाह रहे हैं कि ईरान के अंदर हम लिमिटेड स्ट्राइक कर लें और ईरान हमें पहले बता दे कि कोई जगह फलानी है और तरीकाकार भी तय हो जाए कि जी उस पर एक स्ट्राइक करना है जिससे कुछ ज़्यादा नुकसान ना हो, ऐसा हो कि इसराइल अपने मीडिया, एयरफोर्स और हर जगह पर यह पैगाम दे दे हमने स्ट्राइक किया, ईरान उसको डिनाई करता रहे कि जी बहुत बड़ा कोई स्ट्राइक नहीं था, हमने चूंकि जवाब दिया लिहाजा अब हमें जवाब देने की ज़रूरत है। अब आप ज़रा अंदाज़ा करें कि ये इस लेवल पर मामला हो रहा है और इतना तबाहकुन हो रहा है और ईरान की जानिब से ये पैगाम दिया गया है मिडिल ईस्ट को भी और यूरोप को भी कि अगर इसराइल ने किसी भी वजह से हमारी न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर हमला किया या उन्होंने हमारे मिसाइल प्रोग्राम या साइट्स या हमारी किसी लीडरशिप को मारने की कोशिश की तो जो जवाब पीछे गया है उस जवाब से बढ़कर जवाब होगा और आपका न्यूक्लियर प्रोग्राम हिट करेंगे पूरी तरह अगर हमारे न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर हमला हुआ। अब आप ये सोचिए इस सारी सूरत हाल में एक मीटिंग हुई है प्यूटिन की और ईरान के प्रेसिडेंट की, ये पहली मीटिंग है ईरान के प्रेसिडेंट की प्यूटिन के साथ इस तरह, जो आप ये सोच ले रिसेंटली जब से उन्होंने टेक ओवर किया, चार्ज लिया है, जो ये सारे हालात है उसके बाद ये पहली मीटिंग है और उसमें प्यूटिन ने ईरान को बड़ा क्लियरली कहा है कि आप बेफिक्र हैं भाई, हम आपके साथ खड़े हैं। और ये जो नए प्रेसिडेंट हैं जो बार बार ये भी कह दिया गया कि अगर इसराइल शामिल होता है तो उनको बता दें कि हम उनको उड़ा कर रख देंगे और आप उनके तैयारे भी गिरा दें, ये बड़ा क्लियरली बता दिया गया। अभी सूरत हाल में तोते उड़े हुए हैं इन सब के। इसराइल असल में इस वक्त ये समझ रहा है कि पूरी दुनिया में हमारी रेपुटेशन दांव पर लगी हुई है, लिबनान के अंदर इन पर बड़े शदीद हमले हो रहे हैं। लिबनान में अभी तक फतह तो दूर की बात है, जो ब्रिगेड जाती है या मारी जाती है या ट्रैप होती है या फिर उनके हेलीकॉप्टर्स उनकी लाशें उठाकर अस्पतालों में ला रहे होते हैं। इतना मीडिया को पाबंद किया हुआ, इतना पाबंद किया है कि जिसकी कोई इंतहा नहीं, उसके बावजूद दो बड़ी डेवलपमेंट सामने आ रही हैं कि अस्पतालों ने कहा है कि हमारे पास सिर्फ लिबनान से आने वाले जो इजरायली फौजी हैं जो जख्मी हैं और इतने शदीद जख्मी हैं कि वो दोबारा या तो बच ना पाए या दोबारा वो फौज में सर्व ना कर सके, उनकी तादाद सैकड़ों में है,
सैकड़ों का मतलब ये है कम से कम 200-250-300 इससे भी ज्यादा बंदा हो सकता है। तो आप अंदाजा है जो मर्जी हो जाए, मैंने करना लिमिटेड स्ट्राइक तो करना नहीं, वरना अमेरिका ने भी ऑप्शन दी थी। उधर से आयतुल्ला अली खामेनी वो तस्लीम करने को तैयार नहीं कि भाई लिमिटेड स्ट्राइक भी हो, हमने स्ट्राइक बैक करना है, हमें अगर पता ये चला कि हम पर हमला हुआ है तो स्ट्राइक बैक करना जो मर्जी हो जाए। अब डिपेंड ये करता है कि अगर ये स्ट्राइक बड़ा होगा तो ये बड़ा जवाब देंगे। और इस सारी सूरत हाल में आप देखें दूसरी सूरत हाल कैसे सामने आई है, वो अमरीकी सहाफ़ी जिसने सारे दुनिया के सामने जाकर इनके मिलिट्री बेसिस की तस्वीर वीडियो सब कुछ बनाए। आप इतने ही सच्चे हैं तो आप जाने देना, वहां पर जब हमला हो रहा था ईरान का तो उसी वक्त ये बात बड़ी क्लियर कर दी गई थी तमाम मीडिया चैनल्स पर और सोशल मीडिया पर कि कोई इजरायली साइट्स की वीडियो नहीं बनाए गए। ये सारे जो मनाजिर आप देख रहे हैं ये तो या तो गजा से लिए गए हैं या लिबनान से लिए गए हैं या दूर दराज से, करीब से तो किसी को इजाजत ही नहीं थी। उन्होंने वार्निंग जारी कर दी थी कि जिसने कोई ये काम किया कहीं से वीडियो निकली उसको उठा लिया जाएगा, उसको छोड़ेंगे नहीं। और इसराइल के अंदर उन्होंने बड़ा कहा था वरना आप देखें जिस जगह डैमेज हुआ है फलाना आप भेजे ना जरा मीडिया को। अब एक अकेला बंदा वो बेचारा रिपोर्टर गया है उसी को भी आपने उठा लिया, और आप देखिए ताकत देखिए उनकी कितनी है कि अमरीका भी बेबस है। सो इस सारी सूरत हाल में ऑप्शंस जो है वो टेबल पर हैं कि भाई आप ये काम कर ले, लिमिटेड स्ट्राइक की बात हुई है। फिलहाल दो ताकतें रजामंद नहीं है, ना नेतन्याहू है ना आयतुल्ला अली खामेनी है, और बाकी इसराइल के अंदर सारी लीडरशिप इस बात पर मुत्तफिक है कि फेस सेविंग मिल जाए। नेतन्याहू भी जाहिर सी बात है तैयार हो ही जाएगा, आज नहीं तो कल, लेकिन सवाल ये है कि क्या ईरान तैयार होगा? नहीं होगा। इस वक्त वो ये काम करना ही नहीं चाहते क्योंकि उनको इनका पता है इन्होंने क्या करना। और जवाब फिर यूनिवर्सल टेलीविजन को सब्सक्राइब करना ना भूलें, उसके बाद बेल बटन पे क्लिक करें और अपने कमेंट्स के सेक्शन में अपने कीमती जो ख्यालात का इजहार जरूर